मैंने क्या काम किया है उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। देखते हैं इसको फिट करके क्या ये काम करेगा। सर्विस मैनुअल की सहायता से हम कुछ जानकारी दे देते हैं। जो STK402 IC लगी है इसमें, उससे संबंधित इसके IC के पिंस पर कहाँ कितनी सप्लाई आती है उस पर आप ध्यान दीजिए। आज हम बनाने जा रहे हैं सोनी का 3-in-1 प्लेयर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं MHC-V40। ये पीस जिन हमारे मित्र का है, उनका कहना है कि इसमें आवाज़ नहीं है, एम्पलीफायर सिर्फ ऑन करना है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देनी है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है। सबसे पहले जो दिक्कत हमें दिख रही है वो ये कि इसमें ऑन ही नहीं हो रहा है स्विचेस। चलिए देखते हैं। ऊपर के CD यूनिट को हमने खोल रखा है और इसकी जो हालत है बहुत ही खतरनाक है। नीचे का प्लेट पूरी तरीके से जंग खाया हुआ है। मोटर भी इसकी टूटी हुई है। खैर, इससे तो हमारा कुछ लेना देना नहीं है। हमें काम करना है इसके ऑडियो सेक्शन पे और आगे के स्विचेस पे। चलिए आउटपुट सेक्शन को सबसे पहले हम देखते हैं। यहाँ पर रिले है और रिले के पास काफी ऐसा लग रहा है जैसे पानी वानी गया है। बाकी और किसी भी सेक्शन में तो नहीं है, सिर्फ इतने ही दूर में है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है ये। इसके आउटपुट PCB को हमने निकाल रखा है और इसकी कंडीशन धूल मिट्टी तो काफ़ी है ही, और इसके नीचे के पतरे की कंडीशन तो क्या कहने। दिक्कत कहाँ है इसकी मैं चर्चा करना चाहूँगा। यहाँ पर है इसके जो पिंस है ना, ये या तो खोलने में निकालने में पहले किसी ने कुछ किया है, डैमेज हो गया है। पिन पूरी तरीके से अलग हो गए हैं। चलिए देखते हैं क्या कर सकते हैं। ये सोल्डर होगा, नया ही लगाना पड़ेगा। क्या इसको रिसोल्डर किया जा सकता है? चलिए थोड़ा प्रयास करते हैं। मैंने क्या काम किया है उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। देखते हैं इसको फिट करके क्या ये काम करेगा। फिलहाल हमने इसके फ्रंट पैनल यूनिट को खोल रखा है। इसके कुछ महत्वपूर्ण स्विचेस हम बदली करेंगे जो ऑक्स इनपुट से संबंधित हो, इक्वलाइजर से भी संबंधित हो। पावर ऑन ऑफ इनपुट सेलेक्टर मोड और इक्वलाइजर से संबंधित स्विचेस हमने निकाले हैं। अब हम इसमें नया फिट करेंगे।
अब हम चर्चा करेंगे ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी की। हमने आउटपुट आईसी के पिंस जो टूटे हुए थे उसे हमने फिट किया था, साथ ही साथ ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी हमने इसमें डाली है। और इसकी सप्लाई की हम चर्चा करें तो हमने क्या किया है वो आप ध्यान रखें। ऑडियो इनपुट की बात करें तो ऑडियो इनपुट हमने सीडी सेक्शन पे दिया है। इसको हमने सीडी मोड पे रखा हुआ है और सीडी मोड पे इसकी कनेक्टिविटी हमने दी है। जब भी हम इसे सीडी मोड पर रखेंगे तो इसमें से ब्लूटूथ की आवाज़ आएगी। चलिए अब हम फिट करते हैं इसको। सर्विस मैनुअल की सहायता से हम कुछ जानकारी दे देते हैं। जो STK402 आईसी लगी है इसमें, उससे संबंधित इसके आईसी के पिंस पर कहाँ कितनी सप्लाई आती है उस पर आप ध्यान दीजिए। जिनके पास सर्विस मैनुअल है वो तो चेक कर लेंगे, जिनके पास नहीं है उनके लिए है ये। हमने जितने भी STK402 अब तक देखे हैं, जिन भी सोनी के 3-in-1 प्लेयर में इस्तेमाल किए गए हैं, उसमें अधिकांशतः ये फॉल्ट आता है। यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस आप देख रहे हो R511 और सेकंड यहाँ पर है R512 और थर्ड यहाँ पर है R561। ये रेजिस्टेंस ख़राब हो जाते हैं। ख़राब होने से मेरा मतलब है कि हाई वैल्यू हो जाती है। 100 ohms के जगह 200-300 इस तरह के। यहाँ पर एक प्रोटेक्ट का पिन है, दूसरा STK म्यूट है। ये सिस्टम से इससे कमांड मिलता है नहीं, ये आईसी सिस्टम को कमांड देती है। अगर आईसी में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत होगी तो सिस्टम प्रोटेक्शन में जाएगा। पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं।